અભિનેત્રી અને મંડી લોકસભા સીટ પરથી ભાજપની ઉમેદવાર કંગના તાજેતરમાં જ કુલ્લુના બિજલી મહાદેવ મંદિરે પહોંચી હતી જ્યાં તેણે મહાદેવના દર્શન કરી વિજયના આશીર્વાદ લીધા હતા આ સાથે જ તેણે મંદિરની આસપાસ ઉમટેલા પોતાના સમર્થકો સાથે ફોટા પણ પડાવ્યા હતા કંગના એ મંદિરે પહોંચીને ભગવાનના દર્શન કર્યા હતા અને મીડિયા સાથે વાત કરતા ખુશી પણ વ્યક્ત કરી હતી बहुत जबरदस्त अनुभव रहा देखिए जो यात्रा होती है महादेव के लिए जो यात्रा होती है वो उसमें परिश्रम तो लगना ही चाहिए ये हमारे हिंदू धर्म का ये सबसे ज्यादा जो है आवश्यक देख लीजिए हम जब मेडिटेशन भी करते हैं तो हमेशा आसन के बात करते हैं हठ योग के बात करते हैं ताकि पूरी एनर्जी ड्रेन हो जाए तो लोगों को इस तरह की पिलग्रमिज लेनी चाहिए आ, आ, मैं कहूँगी कि जो हमारा हिमाचल है अध्यात्म की दृष्टि से जगह जगह जग जो है पांडवों ने जगह जगह जग जग जो है शिव पार्वती जी ने कार्तिकेय स्वामी ने न जाने कितने ऋषियों ने पर, आ, पराशर ऋषि से लेकर आज मैं वहाँ भी गई रोवालसर में मैं जो है लोमत ऋषि के मंदिर में गई तो ऐसे हमारे यहाँ पे न जाने कितने जो है वो आध्यात्मिक पर्यटन के करके हिमाचल में आध्यात्मिक पर्यटन को भी हम बढ़ावा देंगे और भी हम लोग चाहते हैं कि योग की दृष्टि से यहाँ पर लोग आए योग में जाए ना की सिर्फ ताजी हवा लेकिन मन की शांति को जो है वो पाए आ साथ जारी कंगना ने स्वाति मालीवाल ने लाई ने सवाल पूछा मो तो आम आदमी पार्टी नेतृत्व पर केजरीवाल सामने सवालों उठाया सामो कंगना शू कहू श्रीमती मालीवाल ने आज एनआई को दिया एक इंटरव्यू में कहा है कि सीएम आवास में उनको पिट, उनको पीटा जाता रहा और चिल्लाती थी लेकिन सीएम या आप पार्टी का कोई और मदद के लिए नहीं आया ये दुखद है बिल्कुल देखिए करप्ट आ, मैं कहूंगी कि जिन लोगों का कोई चरित्र नहीं है कितने आ, घोटाले करके जेल से जो है आप सत्ता नहीं छोड़ना चाह रहे आपको नैतिक आधार पे सत्ता छोड़ देनी चाहिए फिर भी आप जो है वो जेल से ही कह रहे हैं कि मैं वहां से ही जो सीएम बनके जो ऐसे जो लोग जेल जा रहे हैं निश्चय ही देयर कैरेक्टर्स क्वेश्चनेबल ना मंदिर में दर्शन પછી કુલ્લુ થી मंडी પહોંચતી વખતે સ્થાનિક લોકો સાથે પણ કંગનાએ મુલાકાત કરી હતી તો સ્થાનિકોએ પણ ફૂલો સાથે કંગનાનું સ્વાગત કર્યું હતું અહીં આપને એ પણ જણાવી દઈએ કે કંગના मंडी લોકસભા બેઠક પરથી ચૂંટણી લડી રહી છે જે બેઠક પરંપરાગત રીતે કોંગ્રેસનો ગઢ રહી છે હિમાચલ પ્રદેશમાં પહેલી જૂને મતદાન થવાનું છે જ્યારે કંગના સહિતના અન્ય પક્ષોના ઉમેદવારોનું નું ભવિષ્ય પણ નક્કી થશે બ્યુરો રિપોર્ટ